So this is a very important subject which is not generally being dealt in the education conclaves. This is Mahatma Gandhi's idea of trusteeship in curriculum of education, and with that a relook into evaluation and examination system. First of all, I would request, because Neelima Khetanji is having her flight after an hour only, so I would like to have your views about it. Thank you very much, ma'am, and good evening, everyone. My apologies to the panel that I have to rush, and therefore I'm speaking before the Honorable Vice Chancellors even. So I just wanted to share with you very briefly a new initiative under the chairman leadership of ma'am, which I really think is one of the most fitting tributes to the 150th birth year of Mahatma Gandhi that we can think about. Because it is a tribute which is very also timely. The millennial generation, the youth, the previous panel spoke a lot about the youth. This generation is very different from any previous generation in terms of their commitment and wanting to do something for society. So the education system today has to respond to that. As if Greta is any indication, the Swedish girl who has taken the whole, she's now the person of the year on the Time magazine cover. If she's any indication or any representation of this generation, then this generation really wants to do something for the world, for the planet, for society. And the question is, can the education system create an enablement for this generation? And I think that is why it is such a fitting tribute that we have taken Gandhiji's ideas of constructive work and trusteeship and blended it with what this new generation is offered. And the blending is also so beautiful because it is not something that will stand apart, but the idea is that every young man or woman who comes to an institution of higher education or technical education, along with his or her studies, does something which is in the nature of service or giving back or giving forward, whichever way you want to call it. And there was another previous panel in which also it was discussed that all the real life skills that employers look for are also picked up when you build these relationships and networks and do something in the real world. And that is why this Anandam that has been thought of is all about young people going out and doing something. It could be something very simple within their homes, within their families, or it could be something in the environment, it could be somewhere outside. So I just want to say these two things, both that this is one thing that will provide also a differentiator for our young people, and two, also that it will provide them with young real life skills. And to my knowledge, this is a program, whoever that we have mentioned it to, this is a program that has not been done anywhere in India for sure. And I don't know if it has been done anywhere in the world also, because most places where it is done like a separate 1 year or 6 month or 3 month program. But this is something that the students will begin to do from the first year of their entry and continue it as a pursue it throughout. And we hope it becomes a habit by the time they leave college. So this is an ode to Anandam and to this new generation in the 150th year of Mahatma. And as I said, the inspiration and the support have been all these vice chancellors and madam who are sitting here. So we are looking forward to the support of every single educational institution and all the entire network of corporates and NGOs that will have to help. Thank you very much. Thank you so much, Neelima ji. She had come all the way from Udaipur for this, and unfortunately... Ma'am, just one more minute. Yes. If you just present a memento to Neelima ji. Yes. Akash, get a memento. Sure. I think we are delayed an hour, so otherwise it could have been a more better session with Neelima ji for an hour, but we are very sorry for that. But
thank you for having your presence here. And I request Shuchi Sharma ji to present a memento to Ms. Nilima Khetan, a very renowned and popular face in social work. A round of applause for Nilima ji, please. Thank you. Thank you, ma'am. Over to you, Mrs. Shuchi Sharma. Now we request VC Mr. Kothari, Rajasthan University, to give some light over this. मैं सबसे पहले तो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की सेक्रेटरी शुशी शर्मा जी का पूरी दुनिया को लगा दिया कि पूछिए मत कि ऐसी कमाई किस देखिए जॉय ऑफ गिविंग की कुछ प्री कंडीशंस है उसमें मैं बाद में आऊंगा लेकिन फिराक साहब ने कहा कि बंदे ऐसी राह मत चुन जिसमें जिस्म को चैन नहीं और रूह को सुकून नहीं अगर ऐसी राह हमने चुन ली जिसमें जिस्म को चैन नहीं और रूह को सुकून नहीं बेशुमार दौलत तो हो लेकिन अनगिनत बीमारियां हो तो उस पैसे को क्या हम चाटेंगे क्या करेंगे महत्वपूर्ण चीज ये है कि हम मैं जो फिजिकल आज जो भी एक पैकेज का कल्चर आ गया और आ गया मैं मेरे सनिल्ला को भी देखता हूँ चैन ही नहीं है कभी एक दिन के लिए कनाडा कभी दो दिन के लिए यूएस क्या लाइफ है क्या नहीं है कंपनी पैसे तो देती है लेकिन आपको खरीद लेती है कुछ भी आपके हाथ में नहीं है किसी भी तरह से न जिस्म को चैन न रूह को सुकून तो मैं इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम कमाई तो हम कर जॉय ऑफ गिविंग है उसका मजा कब आएगा जब हम शारीरिक रूप से स्वस्थ हों मानसिक रूप से हम शांत हों हमें सुकून हो तब देने का मजा आएगा उसके पहले देने का मजा नहीं आ सकता और इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है हमारा जो मन है वो निर्मल हो और भावात्मक रूप से हम बड़े सक्षम हों देखिए अभी बड़ी चीज़ जो सबसे बड़ी गड़बड़ हो रही है इमोशनल जो एक स्ट्रांगनेस चाहिए वो हमसे जाती जा रही है क्योंकि जो सपोर्ट सिस्टम हमारा हजारों सालों से रहा है जॉइंट फैमिली का वो खत्म सा होता जा रहा है कभी भी तकलीफ है दादा ने पूछ लिया और पूछ लिया भाई परेशान क्यों है मामा ने पूछ लिया उसने पूछ लिया एक जॉइंट फैमिली के सिस्टम में जो इतने लोग रहते थे वो थोड़ा सा भी परेशान आता तो उसको निकाल लेते थे बात को और उसको क्या कर देते वापस ट्रैक पर ला देते थे अब ये चीज़ें खत्म होती चली जा रही हैं उसके बाद रिश्तेदार किसी टाइम पर रिश्तेदार थे जिन पर आप यकीन कर सकते थे और कर सकते थे लेकिन आज स्थिति क्या हो गई है कि इलाही खैर रखना बड़ा जालिम जमाना है दिलों में कुफ्र रखते हैं जताते दोस्ताना है अधिकतर 90% रिश्तेदार ऐसे ही मिलेंगे कि जो जिनको आप मतलब बड़े बधाई देंगे बहुत बधाई यार सगाई हो गई बहुत अच्छी हो गई मन में क्या कह रहे हैं ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं सुंदर नहीं मिल कैसे गया तेरे को मन में अल्टीरियर जो ट्रांजेक्शन है विजिबल ट्रांजेक्शन कुछ है इनविजिबल सरस्वती अंदर कुछ और बह रही है तो इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये उसमें सबसे बड़ी जो सुकून है वो आज मित्र हैं मैं हकीकत कहता हूँ कि अगर पांच मित्र भी अगर आपने सही बना लिए वो जिंदगी की वैतरणी पार करा देंगे आपको क्योंकि उनमें नैसर्गिक प्यार होता है उनमें नैसर्गिक प्यार होता है उनमें कोई ईर्ष्या नहीं होती और खास करके जो स्कूलिंग फ्रेंड्स हैं जरा आप रिविजिट करिए उनको जरा वापस जरा जमाइए जरा खाद दीजिए पानी दीजिए धूप दिखाइए फिर देखिए कि जिंदगी की मैराथन दौड़ है कैसे अर्जुन सिंह का एक शेर है आप ये देखिए कि अर्जुन सिंह क्या कहते थे क्या जमाना था कि यारों पे यार मरते थे क्या जमाना था कि यारों पे यार मरते थे क्या करवट बदली है जमाने ने कि आज यारों से यार मरते आप अंदाजा लगाइए मित्र जो थे वो काम आते थे और फिर वो इम्पॉर्टेंट चीज़ है हम वफा को ढूंढते हैं आजकल वो कहते हैं कि इस दौर के इंसान में वफा ढूंढ रहे हो इस दौर के इंसान में वफा ढूंढ रहे हो तुम जहर की शीशे में दवा ढूंढ रहे हो जहर की शीशे में दवा ढूंढ रहे हो मिलते नहीं और मुझे एक आर्टिकल इतना अच्छा लगा झकझोर के रखने वाला आर्टिकल है वो आर्टिकल क्या है कि हमें पता ही नहीं है कि हम कैसे मित्रविहीन होते जा रहे हैं देखिए इमोशनल जो है इमोशनल स्ट्रांगनेस अगर आप में नहीं है टूटता जा रहा है मित्रविहीन होते चले जा रहे हैं आप अंदाजा लगाइए कि कितने मित्रविहीन हो रहे हैं कि हमको पता ही नहीं है कि हम कितने मित्रविहीन हो रहे हैं और वास्तव में मैं जरा उसमें कहना चाहूँगा कि दोस्तों के बारे में जो चीज़ कही गई है मुझे अच्छा लगता है बहुत वो
देखिए बड़ा अच्छा उन्होंने लिखा कि देखी जो नब्ज मेरी, देखी जो नब्ज मेरी, हंसकर बोला वो हकीम, जा जमाले महफिल पुराने दोस्तों के साथ, जा जमाले महफिल पुराने दोस्तों के साथ, तेरे हर मर्ज की दवा वो ही है। दोस्तों से रिश्ता रखा करो जनाब, दोस्तों से रिश्ता रखो करो जनाब, ये वो हकीम हैं जो अल्फाज से इलाज कर दिया करते हैं, ये वो हकीम हैं जो अल्फाज से इलाज कर दिया करते हैं। खींच कर उतार देते हैं उम्र की चादर, खींच कर उतार देते हैं उम्र की चादर, ये कमबख्त दोस्त कभी बूढ़ा नहीं होने देते, ये कमबख्त दोस्त कभी बूढ़ा नहीं होने देते। बच्चे वसीयत पूछते हैं, रिश्ते हैसियत पूछते हैं, लेकिन ये दोस्त ही हैं जो आपकी खैरियत पूछते हैं, ये दोस्त ही हैं जो आपकी खैरियत पूछते हैं। तो मेरा जो कहने, बड़ा अच्छा आर्टिकल था कि दोस्तों को जरा हम क्या इमोशनली स्ट्रांगनेस हम में जा रही है। एरिक मर्म की एक किताब है गेम्स पीपल प्ले, 500 तरह के गेम उन्होंने बताए हैं, 500 तरह के गेम। अमर इमोशनली आप स्ट्रांग नहीं हैं तो लोग इमोशनल ब्लैकमेलिंग करके आपसे ले लेंगे और कुपात्र आपसे लेके चले जाएगा और बाद में आपको दुख होगा कि आपने गलत आदमी को सहायता कर दी, गलत आदमी को मदद कर दी। क्योंकि दान की महत्ता तभी है जब आप पात्र को दें। अगर कुपात्र को अगर आपने दे दिया तो वो एक तरह से आपको बाद में पछतावा होता है। इसलिए इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि इमोशनल स्ट्रांगनेस आप में होनी चाहिए कि किसी भी इस तरह के गेम और ब्लैकमेलिंग में आप किसी तरह से नहीं आए। और देने का सुख तब मिलेगा जब नेगेटिविटी आप में नहीं है। अगर नेगेटिविटी अगर आप में है, फिर आपने दे भी दिया 1000 रुपए, आधे घंटे बाद ध्यान आएगा 200 में काम चल सकता था, 1000 पालतू दिए, 800 तो बिना मतलब ही गए। नेगेटिविटी, जिंदगी में क्या चाहिए? पॉजिटिविटी। और हमारी सबसे बड़ी कमी क्या है कि इतनी नेगेटिविटी हम में भरी हुई है कि पूछिए मत। सेंट्रल पार्क में ब्रह्मा जी आ गए मॉर्निंग वॉक के लिए, उनको काना मिल गया सुबह सुबह। ब्रह्मा जी बोले, आई एम वेरी सॉरी यार, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो गया और अब बोल मैं तेरे को सही कर दूं। वो बोला, जस्ट ए मिनट ब्रह्मा जी, रुको सोचने तो दो। ब्रह्मा जी ने कहा, सोच ले भाई। उसने सोचा, कहा बोल अब क्या चाहता है। कहा, ऐसा मैं तो ये चाहता हूँ कि आप तो सारे जयपुर को अंधा कर दो। नेगेटिविटी की हाइट देखिए कि अंधों में काना राजा हो जाऊं मैं तो, मतलब खुद काना बल्ले मंजूर है। ब्रह्मा जी सामने आ गए मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट को दूर करने के लिए, तो भी तैयार नहीं। नेगेटिविटी हम में क्या इतनी भरी हुई है। और वास्तव में अगर आप देखिए, पॉजिटिविटी का मुकाबला नहीं है। मुझे हरवंश राय बच्चन की लाइन बहुत अच्छी लगती है। अमिताभ बच्चन बड़े परेशान हो गए जब कवि सम्मेलनों में जाते, बड़े फ्लाप हो गए, कहीं नहीं जमे। आखिर में वो पिताजी को बोले कि क्या करूं, हर जगह हुटिंग हो रही है, जमता तो मैं कोई हूं नहीं। पिताजी ने क्या कहा, ऐसा है बेटा, मन की हो तो अच्छा। मुझे लाइन बहुत अच्छी लगती, मन की हो तो अच्छा, नहीं हो तो और भी अच्छा। पता नहीं ईश्वर ने तेरे लिए क्या सोच रखा है, इनविजिबल है, हमें पता ही नहीं। और आप जानते हैं ऋषिकेश मुखर्जी ने अमिताभ बच्चन के लिए क्या कमेंट किया था कि अब तो कुतुब मीनार भी आ जाते हैं बंबई में एक्टिंग करने के लिए। और आप जानते हैं कि जब राजेश खन्ना ने नखरे शुरू किए, किसी का अभिशाप किसी का वरदान होता है, और फिर उसमें बाद प्रोड्यूसरों ने दाव किस पे खेला, अमिताभ बच्चन, उसने फिर मुड़ करके नहीं देखा। तो मन की हो तो अच्छा, नहीं हो तो और भी अच्छा। इसलिए पॉजिटिविटी में अगर हम चलते हैं और पॉजिटिविटी से अगर हम देते हैं तो हमको क्या मिलता है, बड़ा सुकून मिलता है, हैप्पीनेस। देने का सुख चाहते हैं तो हैप्पीनेस चाहिए। देखिए दलाई लामा का एक साइटेशन है, द टच स्टोन ऑफ द साउंड हेल्थ इज हैप्पीनेस। आपकी हेल्थ का जो टच स्टोन है वही हैप्पीनेस है। मुस्कुराते हैं हम, अगर अंदर से आप प्रसन्न हैं तो मुस्कुराहट भी क्या होगी, नेचुरल। आजकल मुस्कुराहट भी क्या हो गई, सिंथेटिक। सामने वाले को पता लग जाता है कि जबरदस्ती मुस्कुरा रहा है। मुस्कुराहट भी क्या हो गई, सिंथेटिक हो गई है। तो इनर हैप्पीनेस अगर हम में नहीं है तो देने का सुख हमें किसी भी तरह से मिल नहीं सकता। और एक सबसे बड़ी चीज, हम नीचे देखें ऊपर भी देखें। देने का सुख तब आएगा जब हम नीचे देखेंगे कि मुझसे भी क्या पता, मैं तो कितनी अच्छी पोजिशन में हूँ और हूँ। और ऊपर किसके लिए देखना चाहिए, प्रेरणा के लिए, जिससे अहम नहीं आए कि मैं जो कर रहा हूँ ऐसा कुछ नहीं है, मेरे से बड़े बड़े बैठे हैं अभी। तो ऊपर देखना इसलिए जरूरी है जिससे हमें किसी भी तरह का अहम नहीं आए, ईगो नहीं आए। और नीचे देखना इसलिए जरूरी है क्योंकि हमें जो प्रेरणा मिलेगी देने की, वहीं से मिलेगी। क्योंकि समय की सीमा है और सत्र आखिरी है, तो बोलना तो मैं चाहता हूं बहुत, लेकिन ज्यादा नहीं बोलूंगा। ईश्वर पे विश्वास रखिए। देखिए
ईश्वर पे अगर हमने विश्वास नहीं रखा, जॉय ऑफ गिविंग का मजा कब आएगा? हे भगवान, तूने मुझे इस लायक बनाया कि मैं किसी को दे सकता हूं, क्योंकि आप जानते हैं अच्छी तरह से कि वो मेहरबान तो जग मेहरबान, वो मेहरबान नहीं तो कोई मेहरबान नहीं। आप अच्छी तरह से जानिए, अच्छी तरह से आज तो आदत क्या हो गई कि 10 बार अगर गणेश जी के चले गए और काम नहीं हो रहा है तो उसको भगवान के क्वेश्चन मार्क लग जाता है कि ये भगवान तेरे पे विश्वास करूं या नहीं करूं, 10 बार तो आ गया उसके बाद भी नहीं दे रहा। तो इम्पॉर्टेंट चीज क्या है, इबादत को कभी मत तोलिए अपने हिसाब से, इबादत को कभी मत तोलिए अपने हिसाब से। रहमतें उसकी देखकर अक्सर तराजू टूट जाया करते हैं, रहमतें उसकी देखकर अक्सर तराजू टूट जाया करते हैं। इसलिए ईश्वर पे विश्वास हम पूरा रखें, ईश्वर पे विश्वास अगर हमारा नहीं है। खलील जिब्रान की एक कहानी है, छोटी सी, बहुत संक्षेप में कहूँगा। एक धर्म प्रचारक था, इंग्लैंड में पहुंच गया। उसने कहा, क्या करते हो कि सुबह उठते हैं और क्या करते हो? ये कहते हैं, परवरदिगार तेरा बहुत बहुत शुक्रगुजार, कल का दिन अच्छा गुजरा, आज का दिन भी अच्छा तेरी रहमत में गुजरे, उसके बाद हम काम करते हैं और करते हैं ये करते हैं, उसके बाद जब सोते हैं तब फिर बोलते हैं कि परवरदिगार तेरा बहुत बहुत शुक्रिया, दिन बहुत अच्छा निकला, तेरे रहमत के साये में बहुत अच्छा निकला, सो जाते हैं। गॉड को जानते हो? नहीं जानते। नाम ही पहली बार सुना है कि पहली बार सुना है कि जीवन ही तुम्हारा तो धिक्कार हो गया, खत्म हो गया। उसने कहा, भाई तू सही कर दे। तो उसने उनको जरा प्रेयर वगैरह सिखाई और सिखाई, और एक ग्रुप लीडर जिसका IQ अच्छा था और अच्छा था, उसको ग्रुप लीडर बनाया और कहा कि तुम रिसाइट कराओगे इनको सुबह, दोपहर को, शाम को, सोने से पहले। उसको जिम्मेदारी दे दी। उसको लगा कि अब यहाँ पे सारा काम हो गया, उन्होंने गले में पेन पान लिए और कर लिए। अगले दिन रवाना होने का टाइम आ गया तो उसने अपना बड़ा आध्यात्मिक भाषण दे दिया और कहा, भाई ग्रुप लीडर तेरी जिम्मेदारी है कि दिन में 3 बार इनको याद कराएगा। अगले दिन विदाई की वेला आई, सेंड ऑफ किया गया उनको, वो नाव थी उसके पास में रवाना हुआ। मुश्किल से कोई 50 मीटर पहुंचा होगा कि कबीले के सरदार ने कहा, भैया ठेका तूने छुड़ाया है, अब अगर तूने हमें प्रेयर याद नहीं करवाई तो तेरे को पाप लगेगा, देख ठेका तूने छुड़ाया। और वो हड़बड़ाहट में बेचारा प्रेयर को बोलने लगा तो तीसरे स्ट्रेंजे में दूसरी लाइन को भूल गया। अब उसने कहा कि बड़ा पाप हो गया। तो उसने कहा, हे परवरदिगार, उसके पास तो नाव है, मेरे पास तो कुछ नहीं है, कुछ तजवीज बैठा दे कि मैं जाकर के तीसरे स्ट्रेंजा में दूसरी लाइन को पूछ करके आ जाऊं। ऊपर से भविष्यवाणी हुई कि हे खुदा के बंदे, बेखौफ दौड़ और पूछ करके आ जा। अब वो कबीले का सरदार बोले, जा, कोई टाइम लिमिट तो बताई नहीं है, 2 मिनट है, 5 मिनट है, 10 मिनट है, तू जा भाई। और उसने कहा, मैं मरने को मुझे क्यों भेज रहा? अरे जा, ऊपर से आवाज आई है खुदा की। वो उसने डरते डरते पांव रखा, नहीं डूबा, दूसरा रखा, तीसरा रखा, तो सरदार बोला, दौड़। बेचारे ने दौड़ा, वो नाव में उधर बैठा हुआ, छपाक छपाक की आवाज आई तो उसने मुड़ करके देखा तो सर्दी में बिल्कुल पसीना हो गया कि भूत कहां से आ रहा है। जब सामने आ गया कि तू, कि हाँ मैं, अरे तू भाई आया क्यों? कि तीसरे स्ट्रेंजा में दूसरी लाइन भूल गया मैं, इसलिए आ गया। अरे तू बता आया कैसे, ये बता दे मेरे को। कहा कि मैंने तो ये कहा कि हे भगवान, ये मतलब मैं क्या करूं, उसके पास नाव है, मेरे पास तो कुछ नहीं है, कुछ तजवीज बैठा दे। ऊपर से आवाज आई कि तू दौड़ के जा, पूछ के आ जा। वो बोला, मेरे बाप, जो भी पहनाया मैंने सब तोड़ के फेंक दो, तुम तो जैसे रहते हो वैसे ही रहो, क्योंकि ईश्वर तो किसका भूखा है, भावना का भूखा है, भावना का। तो समय की सीमा है, मैं बोलना तो चाहता था बहुत। आखिर में केवल एक मुझे एक पॉइंट है जिसको मैं काफी जगह मतलब बोलना पसंद करता हूं। मार्था मेरिडोस एक कवियत्री है ब्राजील की, एक पॉइंट पे उनको नोबेल प्राइज मिल गया। आप अंदाजा लगाइए कि एक कविता पे अगर नोबेल प्राइज मिल जाए तो कविता क्या होगी। मुझे अच्छी लगती है इसलिए उससे मैं समापन करूंगा। इसका काफी अच्छा आया है, नित जीवन के संघर्षों से, नित जीवन के संघर्षों से जब टूट चुका हो अंतर्मन, नित जीवन के संघर्षों से जब टूट चुका हो अंतर्मन, तब सुख के मिले समंदर का रह जाता कोई अर्थ नहीं, तब सुख के मिले समंदर का रह जाता कोई अर्थ नहीं। जब फसल सूख कर जल के बिन तिनका तिनका बन गिर जाए, फिर होने वाली वर्षा का रह जाता कोई अर्थ नहीं। संबंध कोई भी हो लेकिन, संबंध कोई भी हो लेकिन, यदि दुख में साथ न दे अपना, फिर सुख में उन संबंधों का रह जाता कोई अर्थ नहीं।
फिर सुख में उन संबंधों का रह जाता कोई अर्थ नहीं। छोटी छोटी खुशियों को हम इग्नोर करते हैं और बड़ी के चक्कर में पड़े रहते हैं। कवियत्री कहती है, छोटी छोटी खुशियों के क्षण, छोटी छोटी खुशियों के क्षण निकल जाते हैं रोज जहां, फिर सुख के नित्य प्रतीक्षा का रह जाता कोई अर्थ नहीं, फिर सुख की नित्य प्रतीक्षा का रह जाता कोई अर्थ नहीं। चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य की किताब है महाभारत कथा, उसमें वो कहते हैं कि अगर द्रौपदी ये नहीं कहती कि अंधे का जाया अंधा, तो शायद महाभारत होता ही नहीं, क्योंकि वाणी और व्यवहार दो चीजें ऐसी है जिससे हम मित्र बना सकते हैं और दुश्मन बना सकते हैं। व्यवहार गलत कर दिया तो दोबारा रेक्टिफाई करके आप क्या कर सकते हैं, उसको सही कर सकते हैं, लेकिन वाणी से अगर कोई चीज निकल गई वो बड़ी खराब है। मन कटुवाणी से आहत हो, मन कटुवाणी से आहत हो, भीतर तक छलनी हो जाए, फिर बाद कहे प्रिय वचनों का रह जाता कोई अर्थ नहीं, फिर बाद कहे प्रिय वचनों का रह जाता कोई अर्थ नहीं। सुख साधन चाहे जितने हो, सुख साधन चाहे जितने हो, पर काया रोगों का घर हो, फिर उन अनगिनत सुविधाओं का रह जाता कोई अर्थ नहीं, फिर उन अनगिनत सुविधाओं का रह जाता कोई अर्थ नहीं। बड़ी अच्छी कविता इन्होंने लिखी है। मैं शुचि शर्मा जी को बहुत साधुवाद दूंगा कि बहुत अच्छा सेशन, हालांकि संख्या बड़ी अभी क्योंकि भरा हुआ तो नहीं है, लेकिन जान रस्किन की मुझे एक चीज याद आती है, उन्होंने भाषण देने के लिए कहीं हाँ कर ली, तो उन्होंने हाँ कर ली और ऐन वक्त पे उन्होंने कह दिया कि मैं नहीं आऊंगा। उन्होंने तीसरी बार ऐसा ही किया, चौथी बार उन्होंने पूछा, साहब पक्का बता दो आओगे नहीं आओगे, तो उन्होंने कहा कि आज पक्का आऊंगा। 2000 श्रोताओं के बिंदी गायब होके 200 रह गई। उन्होंने कहा कि आज मैं बोलूंगा और जम के बोलूंगा, क्योंकि यहां सुनने वाले लोग क्या हैं, जो वास्तव में उसमें रुचि रखते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। कोठारी साहब के पास ज्ञान का भंडार है और काफी, और इनफैक्ट वो अमल भी करते हैं जो कह रहे हैं। अब मैं रिक्वेस्ट करती हूँ प्रोफेसर आर्य गुप्ता वीसी राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी से इस संबंध में कुछ प्रकाश डालेंगे। नमस्कार, गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू, गुड इवनिंग फ्रेंड्स। आदरणीय मैडम सुजी शर्मा जी, कोठारी साहब, मैडम लर्नेड गैदरिंग फ्रेंड्स, चेयरमैन ऑफ सो मेनी कॉलेजेस, कोठारी साहब ने ऐसा लगता है कुछ छोड़ा ही नहीं बोलने के लिए, सभी बातें उन्होंने बहुत अच्छे से कह दी हैं। ये सही बात है कि हम सुबह से और अभी तक यही बात कहते आ रहे हैं कि कैसे तो स्टूडेंट्स का इंक्रीज हो, कैसे इंडस्ट्री इंस्टीट्यूट इंटरेक्शन हो, कैसे उनको पढ़ाएं, कैसे उनका प्लेसमेंट कराएं, ये बातें हम सुबह से बिल्कुल करते चले आ रहे हैं। और ये भी सही बात है कि एक बहुत ही नॉलेजेबल स्टूडेंट अगर सेवा भाव नहीं रखे, अगर दया भाव नहीं रखे, अगर वो देने की भावना नहीं रखे, तो उस नॉलेज का कोई फायदा नहीं है। और यही बेसिकली हमारा जो ये सेशन है इसी बात पे है कि ट्रस्टीशिप जो मेन टाइटल हमने लिया है महात्मा गांधी जी का। देखिए, महात्मा गांधी जी को मैंने कई बार पढ़ा है और ये जो ट्रस्टीशिप शब्द जो आया है ये एक दिन में नहीं आया है। महात्मा गांधी जी ने वो सारे काम किए हैं जो एक आम आदमी करता है। सिगरेट भी उन्होंने पी, उन्होंने नॉनवेज भी लिया, और कई जगह पे ऐसा लगता था कि वो बहुत कमजोर तरीके से लगते थे एक्चुअली में कई जगह पर, लेकिन धीरे धीरे
ये जो कमियां थी इन पे उन्होंने कंट्रोल किया, इसी से उन्होंने लर्निंग करी और उसके बाद वो बहुत कमाल के व्यक्ति बन गए. नॉन वायलेंस, कम्युनिकेशन, ह्यूमन वैल्यूज, ट्रस्टीशिप, जो उन्होंने शब्द दिया कि जो हमारे पास है वो सबका है, आपको उतना ही यूज करना है जितनी आपकी रिक्वायरमेंट है, और बाकी सोसाइटी का मान करके उसको इंक्रीज करना है, लेकिन वो सोसाइटी के लिए करना है. यही जो भावना है ये आज हमारे यंग जनरेशन को हमें देनी चाहिए. मैं एक यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर हूँ, हमारे साथ 100 कॉलेज अटेस्ट हैं, बहुत सारे बच्चे अटेस्ट हैं. अब ये सारे बच्चे नॉलेज लेते हैं, कॉलेज की संपदा को यूज करते हैं, लेकिन उनके मन में ये भावना आनी चाहिए कि ये जो नॉलेज हम ले रहे हैं, ये जो इस कॉलेज में आके हम सीख रहे हैं, ये जो रिसर्च कर रहे हैं, ये जो इनोवेशन कर रहे हैं, ये मेरा अपना नहीं है, ये मेरी आने वाली जनरेशन के लिए जाना है, ये उसकी संपदा है. इस भावना से हमको स्टूडेंट को सिखाना होगा. अब ये जो रिलेशन है टीचर और स्टूडेंट का, इस रिलेशन में क्या हो रहा है कि एम्पैथेटिकल लिसनिंग ही नहीं है. हमारा जो टीचर है वो स्टूडेंट से बात तो करता है, पर उसके मन में क्या चल रहा है, उसको क्या तकलीफ है, उस लेवल पे जाके उसको नहीं सुनता. मैं आपको, महात्मा गांधी जी खुद भी बेसिकली गीता को बहुत मानते थे, और गीता में एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है अर्जुन और कृष्ण का. अर्जुन शिष्य थे और कृष्ण उसके गुरु थे, वैसे तो भगवान थे लेकिन गुरु थे वहां पे. आप देखिए उस रिश्ते में अर्जुन ने थाउजेंड्स ऑफ क्वेश्चन पूछे बिना किसी हिचकिचाहट के कि ये क्या सोचेंगे. क्वेश्चन पूछते चले गए, क्वेश्चन पूछते चले गए, और कृष्ण ने एम्पैथेटिकली उसको सुना. एम्पैथेटिकली मैं इसलिए बोल रहा हूं कि अगर आप सुनते वक्त किसी मन के भावना को ना सुनेंगे, अगर सिर्फ शब्दों को सुनेंगे, तो आपके पास मैसेज पूरा जाएगा ही नहीं. आपका स्टूडेंट कितना भी कुछ कहता रहे, आपको उसकी आधी बात समझ में आएगी, आधी बात समझ में आएगी नहीं. सो एम्पैथेटिकल लिसनिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और कृष्ण जी ने हर सवाल को सुना, हर सवाल का जवाब दिया, और कभी भी किसी भी सवाल पे ये नहीं कहा कि कितना पूछोगे. और उसका नेट रिजल्ट क्या रहा, उसका नेट रिजल्ट रहा कि गीता बन गई. तो अगर गीता बनानी है, अगर कृष्ण से भगवान कृष्ण बनना है, तो एक यात्रा है, और उस यात्रा में आपको एम्पैथेटिक लिसनिंग करनी पड़ेगी. अगर आप ईगो में रहेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा. तो ये एक दूसरा कंपोनेंट है जो कि महात्मा गांधी जी को गीता बहुत पसंद थी, और ये कृष्ण और अर्जुन का जो बेसिकली अध्याय है ये. अब उसके अलावा आप देखिए, ये तो कृष्ण और कृष्ण की, कृष्ण से और भगवान कृष्ण की यात्रा है, राम से और भगवान राम की भी ऐसी यात्रा है. रामचंद्र जी राम थे, उनको वनवास हो गया, और जब वनवास हो गया तो वो जंगल में गए, तो उन्होंने देखा कि राक्षस जो है वहां पे लोगों को ऐसे ही मार देते हैं, वहां के लोकल जनता को मारते हैं, लोकल जनता त्रस्त है, वो क्या करे. तो भगवान राम ने कहा कि मैं इनको, और उसमें रावण तो सबसे बड़े थे ही, तो जब रावण को मारने की बात आई,
तो उनको उन्होंने कहा कि मेरे अयोध्या में इतनी बड़ी सेना आपके पास है, भरत ने कहा, उसको लेके जाओ और आप उसको खत्म कर दो। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं एक बार ये कर सकता हूं लेकिन दूसरी बार फिर इन लोगों को मारेंगे। तो उन्होंने वहां पे लोगों को खेती करना सिखाया। अगर आप रामायण पढ़ें तो आप इसको देखना, वहां के लोकल लोगों को खेती करना सिखाया, उनको बोलना सिखाया, उनको हथियार बनाना सिखाया, उसको लड़ना सिखाया और उन्हीं के हाथों से उन राक्षसों को मरवाया। वो लोकल लोग इतने पावरफुल हो गए। और आप देखें कि जब लंका में गए तो वो भी वो अपने अयोध्या की सेना के साथ नहीं गए थे, उन्हीं लोकल लोगों के साथ गए और उनको इतना एम्पावर्ड कर दिया कि उन्होंने उस पे विजय पाई। और जो ये लोकल लोगों को उन्होंने साथ लिया, हर आम आदमी को उन्होंने एम्पावरफुल किया, हर आदमी को सिखाया, साथ लेके चले, तब लोगों ने कहा कि ये तो कोई भगवान है। और तब राम से राम भगवान बन गए। तो भगवान बनने की यात्रा चाहे राम की हो चाहे कृष्ण की, आपको कर्म करना पड़ेगा, निश्चल मन से कर्म करना पड़ेगा, एक दूसरे को सुनना पड़ेगा, एक दूसरे को नमस्ते करनी पड़ेगी। आज के बच्चे, मैं बताता हूं आपको, इतना ज्यादा रिजर्वेशन आ गया है, आप अपने घरों में देख लेना। अगर आप अपने बच्चे से कहते हो कि अपने पेरेंट्स को नमस्ते करना, तो उसको शर्माता है, मैं नमस्ते कैसे करूं, मैंने तो कभी नमस्ते करी ही नहीं, इतना डिस्टेंस हो गया है। इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी, AICT ने भी आज इंडक्शन प्रोग्राम शुरू कर दिए हैं। हमारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस के लोग बैठे हैं, आज करिकुलम में पढ़ाई करने से पहले 21 दिन तक बच्चे को ये सिखाया जाता है कि दोस्तों से कैसे मिलोगे, समाज में कैसे रहोगे, पेरेंट्स से नमस्ते कैसे करोगे और एक दूसरे के साथ कैसे मिलके काम करोगे। 21 दिन तक ये सिखाते हैं, उसके बाद पढ़ाई की बात करते हैं। तो ये समझ में आ गया कि हमारा जो जॉय ऑफ गिविंग जो है टॉपिक, अगर ये नहीं है तो एजुकेशन का कोई मीनिंग नहीं है। इसलिए मैडम ने शायद जानबूझकर किसको लास्ट में रखा है कि पहले आप अपनी पढ़ाई की बात करो, फिर हम जॉय ऑफ गिविंग की बात करेंगे। थैंक यू वेरी मच। नाउ आई वुड रिक्वेस्ट शीतल जूनीवाल, एंड इन फैक्ट आई सॉ हर स्पीकिंग यस्टरडे इन अ फंक्शन एंड इट वॉज क्वाइट इम्प्रेसिव। She sounded me a very different from the lot, and she was talking about the holistic concept of education, and I picked her up that you should come here and we would like to have your views on this concept. Good evening, Honorable Suchi ma'am, dignitaries on the stage and dear friends. Thank you ma'am, this is an opportunity for me to put down my views. Trusteeship, if you look at the literal meaning, it means that something which is not ours and we have to use it, or we may use it as much as we require, and the rest is to be given to others. So when we talk about trusteeship, let me just remind myself and each one present over here, when God has entrusted, you know, when God created the world, Shrishti ka jo nirman hua, it was with the five elements: water, air, earth, air, fire and space. If you sync it with your body, that is what your body is made up of: 74% water, 74% of the earth, planet is all water, 12% is the body, the earth. You have a 6% which is air, which is your breath. The other 4% is fire, right? And space, we will not dwell into that. When God created this and He entrusted His resources with us, can we be owners for anything? It's not possible. So we need to understand that everything over here, we are just trustees. As said by Professor also, that is what Jamshedji Tata also said, we are trustees. So when God entrusts us with the most natural resources which has made up this earth,
I don't think I can even say I own a small space on this planet. Everything that I am here is his, and I need to just grow it and distribute it, pass it on to the younger generations. Now, something like this has been passed on from years. All that we need to do is recognize it again, whether it was the Bhudan, which was started, okay, or something we talk about, you know, it is practiced even in our daily lives. If we just need to recognize whether it's the food which we give to our servant, it is also a daan, right? Now, it is whether you give it from heart or if it is an extra that you give it makes a difference. What we are talking about being trustees, and when we talk about it incorporating it within our education, is that it should come naturally, not that something which is an extra and then passed on. Then we are not trustees. That is the basic difference. And I think as far as education is concerned, the most natural resource that a child is entrusted with is water. Now, if right from childhood we encourage them to understand that these natural resources mean a lot to each one of us, I'm quite sure they will understand what trustee is, what trustmanship means. If we encourage them, we may teach them a math science, we may talk about AI, robotics, that is what we are doing, collaboration, talking about globalization, which is the winds, you know, strong winds of globalization, everything. But we are not talking about going to the neighborhood or trying to even find out what somebody requires. In case a period like what was firstly called as moral science or life skills, which was just for the books, you know, a chapter to be read, a story to be understood, but not practically performed, I think if curriculum includes that, which ma'am has actually done by the joy of giving, if even it is done from the basic kindergarten level, not from kindergarten, they're too small, but I think by the age of 10, one is quite smart enough to understand somebody else. So if we could even encourage them to go out in the neighborhood, understand, maybe then communicate it with the next higher authority, which would be at the school level, then maybe at the district, or maybe have a word like ma'am is there, or somebody, if we have a route map, I'm quite sure children would understand to be global citizens, they need to become good human beings first. It is not possible that we just get ourselves equipped with great knowledge and we are not being able to pass. We're just passing knowledge. And the part of empathy, the part of compassion, that is on the sideline. So when trusteeship is being talked about Mahatma Gandhiji, which was long back, and that is what he talked, whether it was the Swadeshi movement or the Charkha, which said, let us weave the cloth, and that is far more better than calling from something, which meant empowering the youth, empowering the people, so that I'm quite sure with trusteeship, the social and economic also gap would reduce. Because once the social, when children understand that they need to give, as small children, I don't think they've ever thought that if they have to spend 100 rupees on their friend, they are not so calculative as much as elders would do it. If I were to go to a wedding, I would think about the envelope, the amount I put in. A child wouldn't think twice to spend it on a good cause, right? When we go to the temple, 100 rupees note, we think, do I donate? When we spend it on a pizza, we don't think. So what we need to understand is that we need to give what we collect. And that can be incorporated right from childhood. And once it is incorporated in childhood, it is harnessed within a child, I don't think we need them
to understand or explain or tell them stories. It would come naturally, they would make history. And I think with ma'am's initiative of the joy of giving, I think ma'am, the joy of giving, if we start more lower, they may do small things like maybe just a book, donating a small book, or something as small as during the winters, or any old clothes, or whichever, whatever the level may be. Or maybe just a handful of food, even given out of love. I think we need to encourage our people going and meeting people. I personally have taken our children to the Mahavir Cancer Hospital for them to realize that they are the lucky ones, for them to give out something. Because it's not easy to give as easy it is to say, yes, we are not the owners, but to actually give is a little difficult. So I think incorporating this right from the beginning would help each one of us in building a more vibrant, cohesive society. And that is what I think as educators, as parents, that is what we are looking. A nation is looking at citizens who would contribute definitely in increasing the GDP. As parents, yes, salary, as teachers or educators, good marks. But at the end, without a good human being, we are nowhere. So thank you so much, ma'am, for giving me this opportunity. And let's the joy of giving, I promise, we take it up from heart. Thank you so much, ma'am. I would like to announce here, Sheetalji has already, she has already decided to introduce joy of giving in the syllabus of the college, university they are running, and also the schools. And yesterday she announced that, and I was really amazed that this idea is still in nascent stage, and she has done it. So this is what we want, that this should spread through these conclaves. Mera समिंग अप करते हुए बहुत ग्रेट हमारे कोठारी जी भी इस पथ पे अग्रसर हैं हमारे वीसी आरटीयू कोटा भी इसी पथ पे अग्रसर हैं शीतल जी को आपने सुन लिया नीलिमा जी पहले बोल के गई सब इसी लाइन पर सोचते हैं जो शीतल जी ने बोला कि हम बच्चों को केवल पढ़ाई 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 या नॉलेज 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 दिए जा रहे हैं लेकिन एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट जो उसका मिसिंग है वो उसका जो खुद का इनेट नेचर है जिसको काइंडनेस कहते हैं करुणा कहते हैं वो टोटली मिसिंग है और उसमें उस बच्चे को अपने से ऊपर उठना कि उसके इर्द गिर्द भी कोई है उसके प्रति वो सहृदयता रखना उसके प्रति वो सद्भाव रखना ये सारा मकसद है इस आनंदम पाठ्यक्रम का जो हम इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं जॉय ऑफ गिविंग एक वर्ड हवाओं में था तो जिसको हमने पिकअप कर लिया था उसको हम आनंदम नाम से यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेंगे सीएम साहब भी बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुए इस आइडिया से मेरा ये मानना है एक इन्होंने बहुत शेर बोले हैं कोठारी जी ने तो मैं भी एक बोलने का करूँगी एक छोटा सा शेर है एक लफ्ज़ मोहब्बत का अदना सा फसाना है एक लफ्ज़े मोहब्बत का अदना सा फसाना है सिमटे तो दिले आशिक फैले तो ज़माना है तो हमें उस जो अपने आप से जो हमारी मोहब्बत बहुत जो सिमटी हुई है वो जो अपने आप तक सीमित है उस मोहब्बत का प्रसार करना है और यही मकसद है हमारे आनंदम को पाठ्यक्रम के रूप में सम्मिलित करने का राजस्थान इस प्रकार का पहला राज्य होगा अभी हम नेसेंट स्टेज पर हैं कुछ तैयारियां कर रहे हैं लेकिन मुझे बहुत प्रसन्नता होगी जिस दिन हमारे छात्र और हमारे शिक्षक इसको ये शिक्षक मेंटर बन रहे होंगे उन छात्रों के और आनंदम जॉय ऑफ गिविंग इंटरडिपेंडेंस इंटर रिलेशनशिप लव टूवर्ड्स नेचर काइंडनेस केयरिंग शेयरिंग इन वैल्यूज़ के ऊपर जब हम एम्फेसिस करने लगेंगे मैं ये मानती हूँ कि 50% ऑफ द ह्यूमन पर्सनैलिटी शुड बी ओरिएंटेड टूवर्ड्स दिस बिकॉज दिस इज़ आर इनेट नेचर
We have limited our concept of education simply to acquiring knowledge, that to academics, and acquiring wealth. And we very well know acquiring wealth more and more. It, as he gave an example also, kamai. So it gives discontentment. It is not going to ultimately satisfy you. 99 ka fair bhi ek hamare yahan par ek muhavra prachalit hota hai. Wo 99 ke fair mein hi pade rehte hain. So we will have to look into how our children will become happy. And happiness is the sole aim of life. Ye jo souls hain, wo happiness se hi nikli hain. Happiness mein hi badhti hain aur happiness mein hi merge hoti hain. Taittiriya Upanishad mein ek ye shlok hai is dhang ka, jiska Sanskrit part to mujhe yaad nahi hai, lekin we are born in happiness, anandam. We live for anandam and we merge into anandam. Yehi hamara ultimate hai. किसी को कितने की नौकरी मिली, कितने की नहीं मिली, वो ज़्यादा मकसद नहीं रखता. मकसद ये रखता है कि हम कितने आनंदित हैं. और आनंदित हम तभी हो सकते हैं जब हम अपने अपने जो असली नेचर को हम छुएं, जो हमारा करुणा है, काइंडनेस है, जो ऊपर से प्रदत्त है, सहज है. इसलिए इस पाठ्यक्रम को सम्मिलित करना बहुत ज़रूरी है और इसीलिए इसमें एक सेशन हमने रखवाया कि इस पर भी एक बार चर्चा होनी चाहिए. आई एम थैंकफुल टू ऑल द स्पीकर्स, दे आर ऑल डूइंग वेरी वेल इन दिस फील्ड एंड आई होप दैट अल्टीमेटली आनंदम विल प्रिवेल इन द वर्ल्ड.